सकते हैं प्लंज ऑरेंज पैशन स्क्रू ड्राइवर। स्क्रू ड्राइवर जो नाम है, आप किसी मेनू पे देखोगे, आप उस मेनू पे ज़रूर पाओगे। तो चलो आप इसको खोल के भी देखते हैं। एंड ऑल्सो दिस इज़ क्राफ्टेड विद वोडका। ओके, सो खोलते हैं इसको। लेडीज, ये अच्छा है। इसमें सिट्रस फ्लेवर तो आ रहा है, जैसे कि बॉटल में मेंशन है ऑरेंज दिस स्क्रू ड्राइवर, ऑरेंज पैशन स्क्रू ड्राइवर। यस, ऑरेंज का फ्लेवर है इसमें। हमें भी दो। हाँ, एकदम सिंपल सा ड्रिंक है। जो लोग अपनी ड्रिंक्स के साथ ज़्यादा एक्सपेरिमेंट्स करना पसंद नहीं करते, आई थिंक उनको ये बहुत अच्छा लगेगा। एग्जैक्टली, ऑरेंजी, सिट्रसी और वोडका का स्लाइट फ्लेवर। हाँ, जूसी फ्लेवर है इसमें, जैसे ऑरेंज जूस फ्लेवर होता है मोस्टली कॉकटेल्स में, तो उनके लिए ये काफ़ी अच्छा रहने वाला है।